بسم الله الرحمن الرحيم. وعن رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبق المفردون. قالوا: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. رواه مسلم. أبو هريرة رضي الله تعالى عنه من رسول الله صلى الله عليه وسلم said: the مفردون have surpassed others. The Sahaba رضي الله عنهم asked: who are the مفردون, O Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? He replied: the men and women who remember Allah abundantly. وعن جابر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أفضل الذكر لا إله إلا الله. رواه الترمذي. جابر رضي الله تعالى عنه narrates: I heard the Messenger of Allah صلى الله عليه وسلم saying: the best dhikr is, there is no deity worthy of worship besides Allah. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مفردون لوگ نمبر لے گئے. صحابہ نے عرض کیا: یا رسول اللہ, مفردون کون ہیں؟ فرمایا: وہ مرد اور عورتیں جو اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرتے ہیں. اور یہ مفردون میں ایک روایت بغیر تشدید کے بھی ہے, مفردون. یہ اس حدیث کا جہاں پہ جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سبق المفردون, اس کے بارے میں آتا ہے کہ یہ جو حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی وہ اس موقع پر ہے کہ یہ صحابہ کہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تھے اور مدینہ کی طرف آ رہے تھے. وہاں ایک پہاڑی پر موجود تھے اور بالکل جو مدینہ سے قریب ایک پہاڑ تھا وہاں پہ پہنچے تھے. تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ سبق المفردون, کہ یہ جو آگے نکلنے والے ہیں وہ آگے بڑھ گئے, بازی لے گئے. تو بہت سے صحابہ یہ سمجھے کہ بھائی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ان صحابہ کو کہہ رہے ہیں جو جلدی سے مدینہ میں پہنچ گئے, کیونکہ مدینہ قریب آ گیا تھا اور جو جیسے کچھ لوگ سبقت کر کے پہنچ گئے تھے. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ بات فرمائی تو صحابہ کا خیال اس طرف گیا. صحابہ عام طور پر ان چیزوں کو بہت نوٹ کرتے تھے. ان لوگوں نے کہا کہ بھائی یہ تو کوئی بڑی بات نہیں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ہے تو اس کا کوئی مقصد ہے. تو اس لیے صحابہ کرام نے بھی کیا کیا کہ یا رسول اللہ, یہ کون مفردون ہے؟ حالانکہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ ان سے پہلے جا چکے ہیں اور وہ مدینہ پہنچ گئے, تو ان کو دیکھنے کے باوجود ان لوگوں نے سوال کیا. جیسا آپ کو یاد ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر سوالات کیے تھے, تم کو پتا ہے کہ کون سا مہینہ ہے, یہ کون سا دن ہے, یہ کون سی جگہ ہے. حالانکہ صحابہ کو معلوم تھا, اس کے باوجود اللہ و رسول عالم, اللہ و رسول عالم. تو یہاں بھی صحابہ کرام کو معلوم تھا کہ بھائی آگے جانے والے کون ہیں, اس کے باوجود حضرات نے کہا کہ بھائی یا رسول اللہ, یہ مفردون کون ہیں؟ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ جو سبقت لے جانے والے لوگ وہ ہیں جو الذاکرون اللہ کثیرًا والذاکرات, مرد اور عورتیں جو کثرت اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں. یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک انداز ہے, تربیت ہے, کہ ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ذہن کو جو ہے نا آخر کی طرف موڑ دیتے ہیں. کسی بھی مرحلے پہ, کسی بھی موقع پر کوئی بھی ایسی بات آئے, اب آگے بڑھنا تو فرمایا کہ دنیاوی اعتبار سے بھی انسان آگے بڑھتا ہے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتانا چاہتے ہیں کہ حقیقی آگے بڑھنا کون سا ہے, آخرت کے حوالے سے. تو فرمایا کہ جو جتنا زیادہ کثرت سے اللہ کا ذکر کرے گا اتنا ہی زیادہ وہ آگے بڑھنے والوں میں ہوگا. اب ہمیشہ ذکر کرنا یہ انسان کے لیے بہت مشکل بھی لگتا ہے, اس کے لیے آسان طریقہ یہ ہے کہ جس موقع پر یا جو کام ہم کرنے جا رہے ہوں اس کی دعا پڑھ لیا کریں. کوئی بھی کام, صبح اٹھا بستر سے انسان اٹھے تو اس وقت کی جو دعا ہے, جاگنے کی دعا آپ نے پڑھ لی, اب اس کے بعد بیت الخلاء میں داخل ہونے سے پہلے کی دعا, بیت الخلاء سے نکلنے کی دعا, کھانے سے پہلے کی دعا, کھانے کے بعد کی دعا, گھر سے نکلنے کی دعا, یہ دعائیں اگر اس کو پڑھتا رہے انسان تو جتنا وقت اس کے بعد گزرے گا وہ سارا کا سارا ذکر میں لکھا جائے گا. اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں صبح اور شام کی منقول ہیں, حفاظت کی دعائیں ہیں اور اس میں اللہ کی تسبیح بھی ہے, تو اس کو جو ہے سبحان اللہ بحمدہ, سبحان اللہ العظیم, اور سبحان اللہ بحمدہ عدد خلقی ورضا نفسی, یہ جو ہے صبح کے اور شام کے اذکار بہت مشکل سے جو ہے نا 4 یا 3 منٹ کے اندر ہو جاتے ہیں, 3 یا 4 منٹ لگ جاتے ہیں. مگر اس کے اہتمام کی بات ہے کہ جس طرح صبح کے اذکار ہیں اسی طرح شام کے بھی اذکار ہیں, تھوڑے سے فرق کے ساتھ. تو 4 یا 5 منٹ بھی اگر ہم روز نکال لیں تو ہم جو ہے نا اس میں شامل ہو سکتے ہیں, جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ یہ سبقت لے جانے والے, آگے بڑھ جانے والوں میں سے. دوسری روایت حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ ہے.
अब ये देखें इला इला इल्लल्लाह जो है ना, बज़ाहिर आपको लगता है कि भाई कोई ऐसा जिक्र हो कि लोगों को आमतौर पर पता ना हो, कोई ऐसी चीज़ हमें पढ़ने को मिले जो आमतौर पर लोग न पढ़ते हों, यानी यूनिक किस्म का कोई जिक्र हो, आदमी को इसकी फिक्र होती है आमतौर पर। यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए सबसे बेहतरीन जिक्र अफजलुज़िक्र फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह। अब ये जो ला इलाहा इल्लल्लाह है तो इसको बुनियादी तौर पर अगर आप देखें तो पूरे दीन की चक्की जो है इसी पर घूमती है, बुनियाद यही है ला इलाहा इल्लल्लाह की। और उलमा ने फिर इसमें जो बातें लिखी हैं, तफसीलात लिखी हैं कि भाई ला इलाहा इल्लल्लाह को क्यों अफजलुज़िक्र कहा गया है, इसमें जो है आप देखें तो दो चीज़ें हैं, एक नफ़ी और दूसरा इस्बात। नफ़ी का मतलब क्या होता है, ला ला के जरिए से आप कह रहे हैं कि भाई दुनिया का कोई हैसियत किसी की नहीं है, यानी कोई ज़ात ऐसी नहीं है कि जिसकी आप इबादत कर सकें, कोई ज़ात ऐसी नहीं जो आपको रिस्क दे सके, कोई ज़ात ऐसी नहीं जो आपकी हिफाजत कर सके। इसी वजह से जब हम ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं ना उसमें सारी चीज़ें आ जाती हैं, ला माबूद इल्लल्लाह, ला खालिक इल्लल्लाह, ला राज़िक इल्लल्लाह, ला हाफिज़ इल्लल्लाह, यानी मतलब ये है कि ये आपको देने वाली, आपको प्रोटेक्ट करने वाली, आपके रिस्क की कफील कोई और ज़ात नहीं सिवाय अल्लाह के। तो हम जब ला कहते हैं तो इस सब की नफी हो जाती है, यानी कोई भी नहीं, लेकिन इतने गहरे माने हैं कि हम उसको सोच भी नहीं सकते। उसके जितनी हो सकती हैं शिर्क की जितनी शक्लें हो सकती हैं वो सब की बेहद नफी हो जाती है ला के जरिए से। अब उसके बाद आप कहते हैं इला इल्लल्लाह, जब इल्लल्लाह कहते हैं तो फिर अल्लाह का इस्बात होता है, मगर अल्लाह की ज़ात, मगर अल्लाह की ज़ात, यानी मगर अल्लाह की ज़ात यही माबूद है और अल्लाह ही के साथ रिज़्क़ देने वाली, अल्लाह ही के साथ हिफाजत करने वाली, अल्लाह ही के, वो सारी चीज़ें फिर इल्लल्लाह में आ जाती हैं। तो इसलिए फरमाए कि पहले ये अजीब ये कलमा है, इसके बारे में ये फरमाते हैं कि ये कलमा ऐसा है कि अगर इसके वाकई माने के लिहाज से अगर इंसान तसव्वुर करके इसका पढ़े तो ऐसा है जैसे आप किसी बर्तन को क्या करते हैं, कोई चीज़ अच्छी चीज़ डालने से पहले उसको अगर अच्छी तरह धो ले, मांज ले, उसको खूब रगड़ कर, ये कलमा दोनों काम करता है। पहले आपके दिल को साफ करता है ला के जरिए से, ला इलाहा के जरिए से आपके दिल को साफ कर रहा है, और इल्लल्लाह के जरिए से जो है ना वो नूर अंदर उतर रहा है। तो ये अगर कैफियत हो इंसान की और इसका तसव्वुर हो, इस तसव्वुर के साथ इस कलमे को पढ़े, इसके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह एक रिवायत में फरमाया सहाबा को, जद्दीदु ईमानकुम, कि तुम अपने ईमान की तजदीद क्या करो, अपने ईमान को रिन्यू क्या करो। सहाबा ने फरमाया रसूल अल्लाह कैफ नुजद्दिदु ईमानना, अरे या रसूल अल्लाह हम ईमान की तजदीद कैसे करें, ईमान तो लाए हुए, हम ईमान को नया कैसे करें, ताज़ा कैसे करें, उसको रिन्यू कैसे करें। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिकौल ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह के जो है ना तुम कसरत से पढ़ते रहा करो, ये तुम्हारे ईमान की तजदीद करता है, ईमान की तजदीद करता है। और एक हदीस बड़ी अजीब है इस सिलसिले में, उसके ऊपर बात ख़त्म करता हूँ, उसको अगर हम इतना भी जहन में रख लें। फरमाया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दरख्वास्त की थी, क्योंकि अल्लाह के लाडले थे, जब चाहे जो ना अल्लाह से बात कर ली, और एक अजीब निराला अंदाज था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह से जो ताल्लुक़ है उसके हवाले से। तो कहा कि या अल्लाह मैं कोई एक ऐसा कलमा चाहता हूँ, मैं आपकी उससे दुआ कर सकूँ, मैं आपका जिक्र कर सकूँ, आपको याद रखना चाहता हूँ, कोई एक ऐसा कलमा बता दीजिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म आके भाई ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा करो। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह तो सारी मखलूक पढ़ती है, सारी दुनिया पढ़ती है, मैं को ज़रा स्पेशल चाहता हूँ, ज़रा अलग से कोई ज़रा। तो अल्लाह की तरफ से जवाब मिलता है कि मूसा तुम उसका अंदाज़ा नहीं है कि क्या चीज़ है ला इलाहा इल्लल्लाह। अब उसके बाद अल्लाह ताला ने उसके जो फ़ज़ाइल बयान फरमाए ला इलाहा इल्लल्लाह के, उसका हम तसव्वुर नहीं कर सकते कि ये एक चीज़ है कि इंसान की अगर ज़बान पर चढ़ जाए और फिर उसके बाद वो दिल में उतर जाए, फिर उसके बाद उसके आज़ा से फिर अमल भी इसी तरह ज़ाहिर होंगे। और इसके लिए यही होता है कि पहले जो है ना चीज़ ज़बान पर आएगी, फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता आपके दिल में उतरेगी, फिर उसके बाद उसकी वो छलकेगी आपके अमल में, आपके अमाल में छापेगी। तो ये असल है कैफियत, असल दिल के बदलने से मुराद यही होता है कि भाई दिल की कैफियत जो है ना आपके आज़ा से ज़ाहिर हो, आपके अमाल में ज़ाहिर हो, आपके अखलाक में ज़ाहिर हो, ये असल चीज़ है। तो इस वजह से जो है ना ये बहुत बड़ा कलमा है, और इसके बारे में देखें आप करके कि जब आप इसका जिक्र करते हैं ना ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ने बड़ा अजीब ये रखा है, जब आप ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ें तो आपके जो है ना मुँह नहीं हिलता, यानी बगैर आप होंठ हिलाए भी इसको अदा कर सकते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, आपकी सिर्फ जबान अंदर हिल रही है, सिर्फ जबान अंदर हिल रही है, लेकिन आपके होंठ नहीं हिलते। मोहम्मद रसूलल्लाह में आपको होंठ हिलेंगे आपके, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह में आप बगैर होंठ हिलाए भी इसको कर सकते हैं। उसकी वजह बयान की उलमा ने, क्योंकि वो जब निकालने पर आते हैं जो है नुकते, फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने ला इलाहा इल्लल्लाह के अंदर कोई नुकते वाला लफ्ज़ नहीं रखा, मोहम्मद रसूलल्लाह में भी नहीं है। और फिर इन हरूफ की जो है ना एक अलग अलग सिफात है, लाम की क्या है, अलिफ की क्या है, बड़ी एक बहुत तफसीलात है इसकी कलिमे की इसके सिर्फ। तो फरमाते हैं कि ये जो ला इलाहा इल्लल्लाह का मामला है वो इस वजह से कि आप महफिल में बैठे भी हों
और आप जिक्र कर रहे हो, अल्लाह का नाम ले रहे हो, किसी को पता ना चले, आप कर सकते हैं। अगर आप ये करना चाहें कि मैं अल्लाह को याद रखूं, मैं अल्लाह से लगो लगाए रखूं और दूसरों को पता ना चले, तो आप इस कलमे के जरिए से कर सकते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह। अब आप दूसरे कोई भी कलमे ले लें, ला इलाहा इल्लल्लाह के अलावा सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, उसमें जो है ना वो आप वो हरकत होती है। ला इलाहा इल्लल्लाह इतने हल्के कलमे, इतने हल्के उसमें वो है कि कहने में बहुत आसान है, लेकिन तराजू के अंदर बहुत भारी है ये कलमा, बहुत भारी है इंसान के लिए। तो इस वजह से फरमाया कि इसको जो है ना अपनी विर्द जुबान कर ले और उसके बाद फिर उसको दिल में उतारे, और जब भी कलमे का तसव्वुर करें कलमा पढ़ने के लिए ना, अगर इसका अगर वक्त निकाल के अगर हम कोई कलमा पढ़ सकें, ये कलमा रोजाना थोड़ा भी 25 मरतबा 50 मरतबा जिसको जितनी तौफीक हो जाए, तो आप देखेंगे कि उसके असरात जाहिर होते हैं इंसान के ऊपर। जैसे हम देखते हैं ना कि विटामिन वगैरह इंसान खाता है तो थोड़े दिन के बाद असर शुरू होता है, महीना 3 महीने के बाद जो है ना कुछ फीलिंग आना शुरू हो जाती है, बिल्कुल ये वही चीज़ है। और इसमें क्या होता है कि बहुत सी मतलब हम कहते हैं कि भाई हम दूसरे गुनाह के काम तो करते ही, फिर इससे क्या होगा, इसकी ताकत से इसकी बरकत से वो गुनाह भी छूटेगा इंशाल्लाह। कोई ये ना समझे कि मैं पहले पूरे गुनाह छोड़ूँ उसके बाद फिर अल्लाह का जिक्र शुरू करूँ, निकल जाएंगे हम यहाँ से, वो नौबत नहीं आएगी, टाइम नहीं मिलेगा। तो इसलिए वो भी चलता रहे, अल्लाह माफ़ करने वाले हैं, अल्लाह से मांगते रहें और ये करते रहें, इसकी बरकत से अल्लाह तआला उससे जो है ना आपको पीछा छुड़ा देंगे। तो इसको जो है ना कोई कम न समझे, ये बहुत बड़ी चीज़ है, अल्लाह तबारक तआला ने हमें दी है, एक बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह तबारक तआला मुझे और आपको इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए।